नमस्कार दोस्तों, हमारे इस यूट्यूब चैनल द मेडिकल गुरु में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं सरिता आज आपको सर्दी, जुकाम, खांसी और बुखार से छुटकारा दिलाने के लिए बहुत ही आसान घरेलू उपचार बताऊंगी। तो हमारी इस वीडियो के साथ अंत तक जरूर बने रहे और जो लोग नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। दोस्तों, बदलते मौसम के साथ सर्दी, जुकाम, खांसी और बुखार का होना बहुत ही आम बात है। इसके कारण हमें काफी परेशानी का सामना भी करना पड़ता है। तो आइए जान लेते हैं कि कैसे हम इससे छुटकारा पा सकते हैं। सबसे पहले आपको लेना है 7 तुलसी के पत्ते, 5 लौंग लेनी है, दोनों को कूट लेना है। कूटने के बाद आपको 1 गिलास पानी में डालकर इसे गैस पे उबालना है। इसको इतना उबालना है ताकि इसका पानी आधा हो जाए। जब ये आधा हो जाएगा तो ये आपका काढ़ा तैयार हो जाएगा। अब इसे गर्मा गर्म आपको छान लेना है। छानने के बाद आधा चम्मच आपको सेंधा नमक डालना है और इसे रोगी को पिलाना है। ऐसा रोगी को दिन में 2 से 3 बार जरूर देना है। और जब रोगी इस काढ़े को ले लेगा तो उसके बाद उस रोगी को गर्म कंबल ये चादर के साथ उसे आराम करना है। पूरी तरह अच्छी तरह से ओढ़ लेना, ओढ़ के आराम करना ताकि उससे पसीना निकले। पसीना निकलने के साथ ही आपका ज्वर समाप्त हो जाएगा। और ऐसा रोगी को दिन में 2 से 3 बार जरूर काढ़ा पिलाना। और जब पसीना निकलेगा तो उसका ज्वर के साथ साथ खांसी, जुकाम भी ठीक हो जाएगा और वो बिल्कुल स्वस्थ हो जाएगा 2 से 3 दिन में ही। तो आप लगातार ऐसा 2-3 दिन जरूर करें। साथ ही दोस्तों, मैं आपको ये भी बता दूं कि छोटे बच्चों को यदि सर्दी, जुकाम, खांसी हो रही है और उनकी छाती में बलगम जम गई है तो इससे भी कैसे छुटकारा पाया जा सकता है। दोस्तों, छोटे बच्चों के लिए है कि आपको 4 से 5 तुलसी के पत्ते लेने हैं और एक छोटा टुकड़ा अदरक का लेना है। इन दोनों को पीस कर इसका रस निकाल लेना है और उसके बाद शहद के साथ बच्चे को दिन में 2 से 3 बार चटाना है। इससे बच्चे के जो कफ जमी है वो भी बाहर निकल जाएगी और साथ ही जुकाम ठीक हो जाएगा और खांसी भी ठीक हो जाएगी। ये जो मैंने आपको उपाय बताया है, ये जो दवा बनाई है, इस दवा को आप नवजात शिशु को भी दे सकते हैं। नवजात शिशु को आपको इसे थोड़ी मात्रा में देना है। उनका भी सर्दी, जुकाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा और छाती में जमी हुई बलगम बाहर निकल आएगी। तो दोस्तों, ये नुस्खा मेरा नुस्खा नहीं है, ये बाबा रामदेव के द्वारा बताया गया नुस्खा है। तो इस नुस्खे को आप जरूर आजमाना। ये बहुत ही असरदार नुस्खा है। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही दोस्तों। यदि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो आप हमारी वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। हमारी इसी तरह की वीडियो पाने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों। अब मिलेंगे नई वीडियो के साथ।